So hello viewers, welcome back to another video. If you want to purchase the best 2-ton air conditioner in India 2021, then you have landed at the perfect spot because in today's video मैं आपको बताने वाला हूँ top 5 best 2-ton air conditioner of India in 2021. Before starting the list, let me clear, अगर आपका रूम 200 स्क्वायर फीट से नीचे तक का है ना, देन आपके लिए 1.5 टन का एसी ही काफी एफिशिएंट होने वाला है. You doesn't need to invest in a 2-ton एयर कंडीशनर because जितने भी अच्छे 2-ton 5-star एयर कंडीशनर्स आते हैं ना, वो आपको 50,000 रुपीज की रेंज के आसपास मिलते हैं and that's pretty much expensive. But viewers, if your room is more than 200 स्क्वायर फीट या फिर आपको आपके मेन हॉल के लिए एक एयर कंडीशनर चाहिए, then let's dive into the video. Coming at number 5, we have Blue Star air conditioner which comes with 2 ton of capacity and 5 stars of energy rating. Blue Star के इस इन्वर्टर एसी में आपको इन बिटवीन डिस्प्ले देखने को मिलता है जहाँ पे आपको टेम्परेचर शो होगा एंड ये फीचर ओवरऑल एसी को एक डिसेंट सा लुक देने में कैपेबल है. Coming at energy efficiency, 5 stars की एनर्जी रेटिंग एंड 4.6 स्टार्स की ISER रेटिंग्स यानी इंडियन सीजन एनर्जी एफिशिएंसी रेटिंग्स आपको इस एसी में मिल जाएगी. एंड कंपनी हैज क्लेम्ड दैट अराउंड 1087 यूनिट्स का एनुअल एनर्जी कंजप्शन आपको इस एसी की तरफ से देखने को मिलेगा which is pretty much decent according to 2 ton capacity. लिस्ट के जितने भी एयर कंडीशनर्स है ना, उनमें आपको कॉपर कंडेंसर कॉइल और R32 एनवायरमेंट फ्रेंडली गैस ही देखने को मिलती है एंड सो ऑन. इस एसी में भी आपको ये सब फीचर्स देखने को मिलेंगे. ब्लू स्टार का ये एयर कंडीशनर एक स्मार्ट एयर कंडीशनर तो नहीं है, बट आपको इसमें काफी सारे स्मार्ट फीचर्स मिलते हैं जैसे कि डिह्यूमिडिफायर, स्लीप मोड, ऐसे छोटे मोटे जितने भी स्मार्ट फीचर्स है ना, वो सब आपको इस एसी में मिल जाएंगे. कमिंग एट नॉइज लेवल्स, ब्लू स्टार के इस एसी में आपको 49 डेसिबल्स के नॉइज लेवल मिलते हैं एंड फॉर अ 2 टन कैपेसिटी एयर कंडीशनर 40 to 50 डेसिबल्स के नॉइज लेवल काफी डिसेंट माने जाते हैं एंड सो ऑन. ब्लू स्टार का ये एसी भी काफी डिसेंट नॉइज लेवल के साथ में आता है. वारंटी की बात करें देन 1 ईयर की वारंटी आपको मिलेगी प्रोडक्ट पर, 1 ईयर की वारंटी मिलती है कंडेंसर पर एंड 10 इयर्स की वारंटी कंप्रेसर पर अवेलेबल है. ओवरऑल इफ यू वांट टू गो विद ब्लू स्टार एयर कंडीशनर, डेफिनेटली यू कैन चेक आउट दिस वन विद 2 टन कैपेसिटी एंड 5 स्टार्स ऑफ एनर्जी रेटिंग. दिस एसी इज अ गुड ऑप्शन फॉर 2 टन कैपेसिटी एयर कंडीशनर्स. प्राइस की बात करूं तो ब्लू स्टार का ये एसी आपको 56,500 रुपीज का अमेज़न पर मिल जाएगा. यस व्यूअर्स, ये जितने भी एयर कंडीशनर्स मैं आपको बता रहा हूँ ना, इन सब की बेस्ट एंड चीपेस्ट बाइंग लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, सो यू कैन चेक देम आउट इफ यू आर इंटरेस्टेड. Coming at number 4, we have Godrej air conditioner which comes with 2 ton of capacity and 5 stars of energy rating. कॉपर कॉइल कंडेंसर वाले गोदरेज के इस एसी में आपको ट्विन रोटरी इन्वर्टर टेक्नोलॉजी देखने को मिलती है जो काफी एनर्जी एफिशिएंट होती है. साथ ही एंटी बैक्टीरियल एंड डस्ट फिल्टर भी आपको इस एसी में मिल जाएगा. सेल्फ क्लीनिंग टेक्नोलॉजी भी इस एसी के अंदर अवेलेबल है बट दैट्स नॉट दैट मच इफेक्टिव. बाकी एनर्जी रेटिंग की बात करें तो 5 स्टार्स की एनर्जी रेटिंग एंड 4.7 स्टार्स की ISER रेटिंग्स आपको इस एसी में मिलेगी एंड 1050 यूनिट्स का एनुअल एनर्जी कंजप्शन कंपनी ने इस एसी पर क्लेम करा है. गोदरेज के इस 2 टन एसी में आपको बहुत ही कमाल के नॉइज लेवल्स मिलते हैं. केवल 40 डेसिबल्स का नॉइज लेवल इस एसी के अंदर अवेलेबल है व्हिच इज प्रीटी मच साइलेंट फॉर अ 2 टन एयर कंडीशनर. एंड कमिंग एट वारंटी, 1 साल की वारंटी आपको मिलेगी प्रोडक्ट पर, 1 ईयर की वारंटी आपको मिलती है कंडेंसर पर एंड 10 इयर्स की कंप्रेसर पर वारंटी आपको गोदरेज के इस एसी पर मिल जाएगी. देयर इज नथिंग मच टू एक्सप्लेन अबाउट दिस एयर कंडीशनर. डिसेंट एयर कंडीशनर है ये विद गुड कूलिंग कैपेसिटी, नाइस एनर्जी एफिशिएंसी रेटिंग्स, बट द बेस्ट पार्ट इज वेरी लो नॉइज लेवल्स. प्राइस की बात करूं तो गोदरेज का ये 2 टन एयर कंडीशनर आपको 54,000 रुपीज का अमेज़न पर मिल जाएगा. लिस्ट में नंबर 3 पे आता है डाइकन एयर कंडीशनर एंड दिस एयर कंडीशनर इज फॉर दोज हुज प्रॉब्लम इज नॉट दी बजट. अगर आपको दी बेस्ट 2 टन एयर कंडीशनर चाहिए जो कि स्मार्ट भी हो, साथ ही बजट आपकी कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, देन डेफिनेटली डाइकन का ये एयर कंडीशनर आपके लिए बहुत ही इफेक्टिव होने वाला है. दिस डाइकन एयर कंडीशनर कम्स विद 1.8 टन ऑफ कैपेसिटी बट दिस एसी इज एबल टू प्रोवाइड यू दी कूलिंग कैपेसिटी एज सेम एज 2 टन एयर कंडीशनर. डाइकन का ये इन्वर्टर स्प्लिट एसी वाईफाई के साथ में आता है. साथ ही आप अपने मोबाइल डिवाइस से, एलेक्सा डिवाइस से एंड गूगल डिवाइस से इस एसी को वॉइस के थ्रू कंट्रोल कर सकते हैं. कमिंग एट एनर्जी रेटिंग्स, ये एसी काफी ज्यादा एनर्जी एफिशिएंट है. 5 स्टार्स की एनर्जी रेटिंग एंड 4.79 स्टार्स की ISER रेटिंग्स आपको इस एसी पे मिलती है एंड ओनली 989 यूनिट्स का एनुअल एनर्जी कंजप्शन कंपनी ने इस एसी पर क्लेम करा है एंड दैट्स प्रीटी मच एनर्जी एफिशिएंट फॉर अ 2 टन एयर कंडीशनर. कॉपर कॉइल कंडेंसर के साथ में आने वाले इस एसी में आपको एलेक्सा कंपैटिबिलिटी, स्टेबलाइजर इनसाइड ऑपरेशन, पावर चिल ऑपरेशन, रूम टेम्परेचर डिस्प्ले, ऑटो स्लीप, ऑटो डायग्नोसिस, ये सारे स्मार्ट फीचर्स आपको इस एसी में मिलेंगे. साथ ही डाइकन के एसीज की बिल्ड क्वालिटी भी काफी अच्छी होती है, सो आप इस एसी को काफी ड्यूरेबल भी मान के चलो. नॉइज लेवल्स की बात करें देन दिस एसी अगेन प्रूव्स दिस इज द बेस्ट. 38 डेसिबल्स का एक्सट्रीम लो नॉइज लेवल्स आपको इस एसी में मिलेंगे व्हिच इज द बेस्ट पॉसिबल नॉइज लेवल फॉर अ 2 टन एयर कंडीशनर. कमिंग एट वारंटी, 1 ईयर की वारंटी आपको मिलती है प्रोडक्ट पर, 1 ईयर की वारंटी आपको मिलेगी कंडेंसर पर, 5 इयर्स की वारंटी पीसीबी पर आपको मिलेगी एंड 10 इयर्स की वारंटी कंप्रेसर पर भी अवेलेबल है. सो आप मान के चलिए कि आपको कम से कम 10 साल तक इस एसी पर खर्चा करने की जरूरत नहीं है. ओवरऑल अगेन दिस एसी इज रिकमेंडेड फॉर दोज हु वांट द बेस्ट थिंग एंड बजट इजंट देयर प्रॉब्लम. प्राइस की बात करूं तो डाइकन का ये 1.8 टन का एयर कंडीशनर आपको 63,000 रुपीज का अमेज़न पर मिल जाएगा.
Coming at number 2, we have Voltas air conditioner, which comes with 2 ton of capacity and 5 stars of energy rating. आपको पता ही होगा कि Voltas एक इंडियन ब्रांड है. Yes, Tata company is the owner of Voltas company. So if you want to contribute an Indian brand, Voltas AC may be the choice for you. Voltas AC मैं उन लोगों को रिकमेंड करूंगा जिनको ज्यादा चमक धमक नहीं चाहिए, जिनको ज्यादा स्मार्ट फीचर्स भी नहीं चाहिए. They just want cooling performance. Definitely Voltas AC आप खरीद सकते हैं. Voltas का ये 2 टन AC 5 स्टार्स की एनर्जी रेटिंग एंड 4.75 स्टार्स की ISER रेटिंग्स के साथ में आता है. एंड कंपनी has claimed that 1040 यूनिट्स का एनुअल एनर्जी कंजप्शन आपको इस एसी पे मिलेगा. छोटे मोटे स्मार्ट फीचर जैसे कि स्लीप मोड, स्लीप डायग्नोसिस, ऑटो डायग्नोसिस, ये सभी फीचर्स आपको इस एसी में मिलते हैं. एंड दिस एसी कम्स विद ट्विन रोटरी मोटर व्हिच इज कंपैरेटिवली एनर्जी एफिशिएंट. नॉइज लेवल्स आपको इस एसी में मिलते हैं 49 डेसिबल्स के. एंड दैट्स नॉट गुड नॉट बैड. वारंटी की बात करूं तो 1 ईयर की वारंटी आपको मिलती है प्रोडक्ट पर, 1 ईयर की वारंटी आपको मिलेगी कंडेंसर पर एंड 5 ईयर्स की वारंटी कंप्रेसर पर अवेलेबल है. ओवरऑल इफ यू वांट टू परचेज द इंडियन ब्रांड एयर कंडीशनर, डेफिनेटली वोल्टास इज द चॉइस फॉर यू. प्राइस की बात करूं तो ये एसी काफी ज्यादा प्राइस इफेक्टिव है. केवल 52,000 रुपीज का वोल्टास का ये 2 टन एयर कंडीशनर आपको अमेज़न पर मिल जाएगा. Coming at number 1, we have the best air conditioner for your 200 square feet room or your main hall. Concluded that list में number 1 पे आता है Panasonic 2 ton air conditioner which comes with 5 stars of energy rating and this AC is Wi-Fi enabled. Generally Wi-Fi enabled 2 ton AC आपको 60,000 रुपीज के आसपास मिलते हैं, but this AC will cost you only 52,000 रुपीज. And when we talk about specifications, 5 stars की energy rating and 4.7 stars की ISER ratings आपको इस AC में मिलेगी and around 1000 यूनिट्स का annual energy consumption इस AC पे कंपनी क्लेम करती है. Panasonic का ये 2 टन एयर कंडीशनर आपको बहुत सारे स्मार्ट फीचर्स ऑफर करता है एंड दिस एसी इज वाईफाई इनेबल्ड, सो आप अपनी वॉइस के थ्रू भी इस एसी को कंट्रोल कर सकते हैं. 43 डेसिबल्स का लो नॉइज लेवल इस एसी में आपको मिलता है. फॉर अ बजट 2 टन एयर कंडीशनर दिस नॉइज लेवल इज प्रीटी ऑसम. वारंटी की बात करें तो 1 ईयर की वारंटी आपको मिलेगी प्रोडक्ट पर, 5 ईयर्स की वारंटी पीसीबी पर आपको मिलती है एंड 10 ईयर्स की वारंटी आपको कंप्रेसर पर मिल जाएगी. ओवरऑल इफ यू वांट द बेस्ट एयर कंडीशनर ऑफ 2 टन कैपेसिटी अंडर 50,000, डेफिनेटली दिस इज द चॉइस फॉर यू. प्राइस की बात करूं तो पैनासोनिक का ये 2 टन एसी आपको 52,000 रुपीज का अमेज़न पर मिल जाएगा. So viewers, here I've explained top 5 best 2 ton air conditioner in India 2021. But when we talk about conclusion कि आपको कौन सा एयर कंडीशनर खरीदना चाहिए, then in this video I have 2 options for you. अगर बजट आपकी कोई प्रॉब्लम नहीं है and you just want the best thing, definitely Daikin 1.8 ton air conditioner should be the choice for you because Daikin का ये AC आपको बहुत ही लो 38 डेसिबल्स के नॉइज लेवल ऑफर करता है and this AC is a smart AC too. साथ ही आपको कंप्रेसर, PCB, कंडेंसर सब पे वारंटी इस AC पर मिल जाती है. अराउंड 5-1 साल तक Daikin की AC पे आपको कुछ भी इन्वेस्ट करने की जरूरत नहीं है. And due to its build quality, Daikin AC is pretty much future proof. But if you are in budget and you want the best 2 ton air conditioner for your main hall or your 200 square feet up to room, definitely Panasonic AC is the choice for you. केवल 52 to 53,000 रुपीज का ये AC आपको मिलेगा and that's pretty much justifies the price range. बाकी आप कोई सा भी AC खरीद सकते हैं. सारे एयर कंडीशनर्स के फीचर्स मैं ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका हूँ and value for money तो आपको ये सभी 2 ton AC प्रोवाइड करेंगे. But that's it for today's video and I will meet you in the next one.